बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जी। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आपके पास डाइहार्सो हाईजेट, निसान कलिपर, मित्सुबिशी या सुजुकी एवरी इनमें से कोई भी जापानी मिनी वैन गाड़ी है और आपकी गाड़ी से दौराने ड्राइविंग एक गूंज की आवाज़ आ रही है, आपकी गाड़ी शोर ज़्यादा कर रही है, इसमें मेरा भाई तीन वजूहात होती हैं। आप बताएंगे, अगर आपकी गाड़ी से भी ऐसी कोई गूंज आ रही है या कोई ऐसी गाड़ी आपकी दौरान ड्राइविंग या खड़ी गाड़ी आवाज़ दे रही है या हल्का सा एक्सीलेटर दबाने से आपकी आवाज़ बढ़ जाती है, आपकी नहीं आपकी गाड़ी की आवाज़ बढ़ जाती है, और जब नॉर्मल गाड़ी स्टार्ट है तो उस वक्त गाड़ी का जो साउंड होता है वो थोड़ा सा कम हो जाता है। तीन जो वजूहात होती हैं, इन तीनों वजूहात जो प्रॉब्लम मैंने महसूस की हैं, जो अक्सर गाड़ियों में मैं देखता हूँ या देखा गया है, आज हम इसी टॉपिक पर बताएंगे आप भाइयों को। तो वीडियो को स्किप नहीं करना। अक्सर मेरे भाई वीडियो को स्किप करके देखते हैं, तो यार वीडियो को मुकम्मल देख लिया करें। आपकी सपोर्ट अगर होगी तो हम इंशाल्लाह इस चैनल पर ऐसे ही वीडियोस आप भाइयों की खिदमत में पेश करते ही रहेंगे। तो वीडियो को मुकम्मल देख लिया करें। चैनल पर न्यू हैं और आपने अगर हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो मेहरबानी फरमाकर इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और साथ वाली दी की घंटी को प्रेस करने के बाद आल पर क्लिक लाजमी करें। उसका फ़ायदा सिर्फ यही होगा, जैसे ही मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा आप भाइयों को उस वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहेगा। वेलकम बैक टू स्क्वेरा ऑटो टिप्स, हमारे यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं आपका मेज़बान जुल्फ़कार अली स्क्वेरा जी। तो नाजरीन, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, अगर आपकी गाड़ी खड़ी हुई है और आपकी गाड़ी से आवाज़ ज़्यादा आ रही है, शोर ज़्यादा कर रही है गाड़ी, और जैसे ही आप एक्सीलेटर का इस्तेमाल करते हैं तो ये आवाज़ बढ़ जाती है और ये जो गूंज आ रही है ये पहले से ज़्यादा हो जाती है अगर ये गाड़ी खड़ी हुई है तो। नंबर वन पर जो रीज़न होता है मेरा भाई, ये जो है जनरेटर का बैरंग जो होता है, जब बैरंग जाम हो जाएगा या ख़राब हो जाएगा तो उस वक्त ये गाड़ी आपकी आवाज़ देना ज़्यादा शुरू कर देगी और हल्का सा शोर भी पहले से बढ़ जाएगा। और नंबर दो पर जो दूसरा रीज़न है मेरा भाई, ये आ जाता है वाटर बॉडी। वाटर बॉडी की अगर बैरंग वाटर बॉडी का अगर ख़राब होगा, वाटर बॉडी का अगर बैरंग ख़राब होगा तो ये दोनों, मिसाल के तौर पर जब गाड़ी खड़ी हुई है उस वक्त आवाज़ कम होगी, जिस वक्त आप ड्राइविंग करेंगे गाड़ी को, गाड़ी की ड्राइविंग करना शुरू कर देंगे, जैसे ही आप एक्सीलेटर का ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे, स्पीड जैसे बढ़ाएंगे तो उसी तरीके से उसकी जो आवाज़ है वो भी पहले से बढ़ती जाएगी। मकसद के आपको मैंने दो ये ऐसे रीज़न बताए हैं जो आप खड़ी गाड़ी में भी ये चीज़ें महसूस कर सकते हैं। अगर मिसाल के तौर पर तीसरा रीज़न जो सबसे मेन अहम रीज़न है वो भी मैं आपको बताता हूँ। मिसाल के तौर पर अगर आपकी गाड़ी खड़ी हुई है, आपने गाड़ी को स्टार्ट किया है, आपकी गाड़ी बिल्कुल स्मूथ है, किसी किस्म का कोई शोर बिल्कुल नहीं आ रहा, सिर्फ इंजन का ही साउंड है, तो फिर भी अगर हम जब गाड़ी स्टार्ट करते हैं, सॉरी गाड़ी की ड्राइविंग करते हैं, गाड़ी को रोड पर लेकर जाते हैं तो गाड़ी से आवाज़ आना शुरू कर देती है। जैसे जैसे हम स्पीड को बढ़ाएंगे उसी तरीके से वो आवाज़ बढ़ जाएगी। तो ये सबसे मेन रीज़न होता है मेरा भाई। आपकी गाड़ी के जो बैरंग है, ख़ासकर आगे वाले जो टायरों के जो बैरंग होते हैं, उनमें से आपकी गाड़ी का एक बैरंग हो सकता है वो ख़राब हो गया हो या जाम हो। बाद का ऐसा होता है कि दोनों बैरंग भी ख़राब होते हैं। तो इस सूरत हाल में आपको मैं एक चीज़ बता देता हूँ कि जैसे जैसे आप गाड़ी की स्पीड बढ़ाएंगे तो वो आपको गाड़ी का शोर ज़्यादा सुनाई देगा, गूंज सी आपको आवाज़ आएगी। मकसद के आपको कैसे पता चलेगा, तो मेरा भाई आप बिल्कुल इजी सा फार्मूला, कोई परेशानी वाली बात नहीं, आप अपने घर में ही इसको जैक लगाएं। जैक लगाने के बाद दोनों टायरों को आपने घुमाना है ज़ोर से, हाथों से दोनों टायरों को आपने घुमाना होगा दोनों तरफ से। और जिस तरफ से आपको आवाज़ हल्की सी ज़्यादा महसूस हो, नॉर्मल कम आएगी आवाज़, लेकिन आपको मालूम हो जाएगा अगर गाड़ी का बैरंग जाम होगा। जो ज़्यादातर ये गूंज की जो प्रॉब्लम होती है ये सिर्फ बैरंग जाम होने की वजह से होती है, बैरंग जाम होने से। वैसे जनरेटर का या वाटर बॉडी का इशू कभी बन भी जाता है लेकिन कम, ज़्यादातर ये बैरंग ही ख़राब होते हैं। तो बैरंग अगर आप नॉर्मल हल्का इस्तेमाल करेंगे वो तकरीबन 1300 1400 1500 का बैरंग एक मिलेगा। अगर आप जापानी अच्छा बैरंग इस्तेमाल करेंगे उसकी कीमत थोड़ी सी बढ़ जाएगी।
हो सकता है डबल भी हो जाए, क्योंकि हर इलाके का अपना अपना रेट होता है। बाकी मैकेनिक को आपको मजदूरी देनी पड़ेगी। तो बहरहाल ये जो सबसे मेन रीज़न होता है, ये बैरंग जाम होने की वजह से ही गूंज आती है गाड़ी में। तो पीछे वाले जो टायर हैं उसमें कम ये परेशानी देखने को मिली, लेकिन सबसे जो ज़्यादा बैरंग ख़राब होते हैं, ज़्यादा तो नहीं, तकरीबन साल 2 साल 3 साल बाद ही बैरंग ख़राब होते हैं। ऐसा नहीं कि आपको 2-4 माह के बाद ही ये बैरंग ख़राब हो जाए, ऐसा बिल्कुल नहीं है मेरा भाई। क्योंकि अक्सर मैंने ऐसा देखा है, काफ़ी गाड़ियाँ मेरे पास भी ऐसी आई हैं जिनके बैरिंग जाम होते हैं और बहुत ज़्यादा शोर भी करते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा जो तरीक़ाकार है गाड़ी को रेडी करने के लिए, मेरा भाई गाड़ी के ऊपर मेहनत भी करनी पड़ती है। इससे आपकी गाड़ी की पेट्रोल की एवरेज में भी हल्का-फुल्का बिल्कुल फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि ज़ाहिर है एक टायर या दोनों टायर जाम होंगे तो इंजन का थोड़ा-सा लोड तो बढ़ जाएगा। तो कोशिश किया करें अपनी गाड़ी को हर तरह से मुकम्मल रखें, कोई आपकी गाड़ी में ऐसी ख़ामी ना हो जिससे आपको दौराने ड्राइविंग या सफ़र के दौरान आपको कोई परेशानी का सामना करना पड़े। तो मेरा भाई आज की ये वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें। वीडियो को लाइक करने से आपका कोई खर्चा नहीं लगेगा। चैनल पर न्यू है, मज़ीद ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे इस यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह आपकी फरमाइश को मद्देनज़र रखते हुए इस चैनल पर वीडियोज़ अपलोड होती ही रहेंगी। आपकी सपोर्ट की हमें बेहद ज़रूरत है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।